हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्मार्ट हेल्प में। और आज की वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में, यानी कि आप लोगों को पता है अभी आने वाले टाइम में गर्मी आने वाली है। और अगर आप अपने घर पे एसी लगवाना चाहते हैं, यानी कि एयर कंडीशनर लगवाना चाहते हैं, तो आप अगर कंफ्यूज है कि कौन सा एसी लगवाएं, विंडो या फिर स्प्लिट या फिर कितने स्टार का लें, और अगर आपका रूम कितना बड़ा है उसके हिसाब से कौन सा एसी हम चूज़ कर सकते हैं, कौन सा एसी हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में हम बहुत सारे टॉपिक कवर करने जा रहे हैं और वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा। और इस वीडियो में हम आपको पूरी डिटेल और पूरा आपको नॉलेज जितना भी हमारे पास है उतना आपको प्रोवाइड करवाएंगे कि आप एसी खरीदते वक्त किन किन बातों का खास करके ध्यान रखना चाहिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब नहीं कराया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और पास दे रखिए नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करें, जिससे कि फ्यूचर में आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलता रहेगा और आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकते हैं। तो चलिए फटाफट वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे जो पहला हमारा जो टॉपिक है वो है, अगर आप अपने घर पे एसी लगवाना चाहते हैं तो कौन सा लगवाएं, यानी कि स्प्लिट एसी लगवाएं या फिर विंडो एसी। आपको दोनों में से आपको एक को सिलेक्ट करना पड़ेगा। और अगर आप इसमें कंफ्यूज है तो मैं आपको बता दूं कि अगर आप अपने घर पे लगाते हैं, अगर एसी आप घर पे लगाना चाहते हैं और अगर आपके घर के अंदर कोई विंडो है, रूम के अंदर कोई विंडो है, अगर आप विंडो एसी लगाना चाहते हैं तो आप विंडो एसी लगा सकते हैं। क्योंकि विंडो एसी लगाना बिल्कुल ही ईजी है, क्योंकि पूरा उसमें जो उसका कंप्रेसर या फिर उसकी कूलिंग कोयल वगैरह ए टू जेड उसी के अंदर ही बिल्डिंग होती है। और जो स्प्लिट एसी होती है उसके अंदर कूलिंग कोयल वगैरह होती है और जो कंप्रेसर होता है उसका आउटडोर होता है, वो बाहर लगता है और पाइप के थ्रू उसमें हवा पास यानी के अंदर आती है। और विंडो के अंदर क्या होता है कि उसी के अंदर ब्लोअर, उसी के अंदर फैन लगा हुआ है और सारा सिस्टम उसी एक डिब्बे के अंदर है। आपको डायरेक्ट उस विंडो के अंदर उसको फिटिंग करना है। हल्की सी फ्रेम होगी, उसको फ्रेम को पूरा पैक करना पड़ेगा और वहाँ पर आपको उसको फिक्स करना पड़ेगा, जिससे कि क्या है बिल्कुल ही एयर टाइट रूम हो जाए। और ख़ास करके ध्यान रखें, वहाँ पर विंडो जब भी लगवाएं वहाँ पर एल्यूमिनियम की फ्रेम जरूर लगवाएं, ना कि लकड़ी की फ्रेम लगवाएं। लकड़ी की फ्रेम क्यों नहीं लगवानी उसके बारे में आपको बताऊँगा, आप इस वीडियो को पूरा देखिए। और स्प्लिट एसी अगर आपको लगवाना चाहते हैं कि स्प्लिट आपको लगवानी है एसी और आपके रूम के अंदर बिल्कुल ही कहीं गैप नहीं है, यानी कि विंडो वगैरह नहीं है, ऐसे जगह पर आपका रूम है जहाँ पर बिल्कुल ही विंडो नहीं है, पूरा पैक है रूम, तो वहाँ पर आप स्प्लिट एसी लगवा सकते हैं। जिससे क्या है आपको हॉल करवा के आउटडोर बाहर लग जाएगा, स्प्लिट जो इंडोर है वो इंडोर लग जाएगा और आप एसी का मज़ा ले सकते हैं। अभी मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप एसी लगवाते हैं तो आपके रूम के अंदर फिटिंग आप किस तरीके से करवाएं। अगर आपकी विंडो एसी आप लगवाते हैं या फिर आपकी स्प्लिट एसी है, अगर आपकी जो खिड़की है वो अगर लकड़ी की है तो वहाँ पर आप एल्यूमिनियम की फ्रेम जरूर लगवाएं। क्योंकि लकड़ी क्या करती है, ठंडक को एब्जॉर्ब करती है, जिससे कि कूलिंग थोड़ी सी आपको कूलिंग होने में थोड़ा बहुत डिफरेंस आएगा रूम के अंदर। अगर आप एल्यूमिनियम की आप फ्रेम लगवाते हैं, उसमें ग्लासेस फिटिंग करवाते हैं, तो आपकी जो कूलिंग होगी रूम के अंदर बिल्कुल ही शानदार होगी। क्योंकि एसी एक तरह से फ्रिज की तरह काम करता है। आपने देखा होगा कि फ्रिज का पूरा जो बॉक्स होता है, पूरा डिब्बा होता है, पूरा सील होता है, पूरा एयर टाइट होता है। बाहर की तरफ पूरी उसकी बॉडी एल्यूमिनियम की होती है और अंदर की तरफ पूरी थर्माकोल से पूरा पैक होता है, उसके अंदर एयर वगैरह बिल्कुल जाती नहीं है। तो वही कारण है एल्यूमिनियम, यानी कि अगर आप उस लकड़ी का डब्बा बना दो, उसके अंदर कंप्रेसर वगैरह फिटिंग कर दो, उसको फिर फ्रिज बनाओ, तो आपको पता चलेगा कि वो लकड़ी पूरी तरह से उस ठंडक को एब्जॉर्ब कर लेगा। इसका कारण ये है कि कूलिंग बराबर होगी नहीं और हल्की सी कूलिंग में फ़र्क पड़ेगा। आपको मेन खास बात का ये ध्यान रखना है कि विंडो प्लस आपका जो डोर है उसकी आपकी फिटिंग कैसी है, ज़्यादा डिस्टेंस यानी कि ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए, यानी कि एयर टाइट रूम होना चाहिए, बिल्कुल ही एयर पास नहीं होनी चाहिए। यूँ नहीं कि हल्का सा यहाँ पर कहीं पर पूरा सा हॉल है या फिर बहुत ज़्यादा गैप है दरवाजे के आसपास, तो फिर कूलिंग में आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ सकती है। इसके बाद हम बात करते हैं कि आपको कौन सा एसी परचेज करना चाहिए, कॉपर या फिर एल्यूमिनियम। अगर आप एल्यूमिनियम की अगर आप एसी आप परचेज करते हैं, यानी कि जो कूलिंग कॉइल होती है अगर वो एल्यूमिनियम की आप परचेज करते हैं तो फिर उसमें एक दिक्कत आ सकती है। क्योंकि एल्यूमिनियम जो होता है वो बहुत ही जल्दी ख़राब हो जाता है और कूलिंग जो एसी की जो कूलिंग कैपेसिटी है उसमें बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ता है, क्योंकि कूलिंग बहुत ही स्लो करेगा। इतना जो कॉपर जो करता है फास्ट, उतना ज़्यादा फास्ट वो कूलिंग नहीं करेगा, क्योंकि कॉपर उसमें बिल्कुल फ्रेंडली होता है। क्योंकि कूलिंग जो कैपेसिटी है वो कॉपर की ज़्यादा होती है और बेटर है मेरे हिसाब से। एसी अगर आप परचेज करें, आपको लॉन्ग लाइफ अगर चलाना है कि आपको लंबे टाइम तक अगर आप एसी यूज करना चाहते हैं, आपकी एसी ख़राब नहीं हो, मेंटेनेंस बिल्कुल ही कम है, तो आप कॉपर एसी खरीदें, ना कि एल्यूमिनियम। एल्यूमिनियम एसी सस्ते होते हैं जबकि कॉपर वाले महंगे होते हैं। पर आपकी जो एक बार आप पैसे खर्च करेंगे एसी के लिए, बार बार खर्च करेंगे नहीं। यूँ नहीं कि हर साल हो गया और हर साल आपने एसी नया परचेज कर लिया तो फिर आप हर बार पैसे खर्च करेंगे और नई नई एसी लाएंगे, ऐसा है नहीं।
तो कॉपर एसी खरीदे पर एक बार ही खरीदे। मेरे हिसाब से यही है कि अगर आप वन टाइम इन्वेस्टमेंट करते हैं तो फिर आप कॉपर की एसी परचेज करें, आपके लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर रहेगा। अब बात करते हैं हम स्टार की। अगर आप एसी खरीदते हैं तो फिर स्टार वैल्यू रखता है कि नहीं रखता। आपको मेन बात का ये ध्यान रखना है कि अगर आप एसी खरीदते हैं और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं सिंगल स्टार या फिर 3 स्टार 2 स्टार 4 स्टार 5 स्टार कोई भी एसी परचेज कर लो, अगर आपको कंटिन्यू चलानी है, यानी कि अगर आप कंटिन्यू एसी को चलाते हैं दिन में 10-12 घंटे, तो स्टार वैल्यू रखता है। यानी कि अगर आपको कंटिन्यू दिन में 10 घंटे 8 घंटे अगर आप यूज़ करते हैं तो फिर आपकी जो एनर्जी होती है, यानी कि जो लाइट होती है उसको जो कंज्यूम करती है एसी, उसको जलाने की जो होती है, उसमें कितना डिफरेंस आता है, तो आपको बेनिफिट मिल सकता है। क्योंकि स्टार अगर आप ज़्यादा ले रहे हैं तो स्टार के हिसाब से पैसे भी ज़्यादा लगेंगे अगर आप मार्केट में परचेज करेंगे तो, क्योंकि सिंगल स्टार की एसी आएगी सस्ती आएगी और जो 5 स्टार की एसी आएगी महंगी आएगी। अगर आप ज़्यादा टाइम यूज़ करते हैं तो 5 स्टार परचेज करें। अगर आप 2-3 घंटे यूज़ करते हैं, आपका यूज़ करने का बहुत ही कम है, यानी कि बहुत कम टाइम आप यूज़ करते हैं एसी, तो आप सिंगल स्टार या 3 स्टार ले लें। और अगर आप ज़्यादा टाइम यूज़ करते हैं तो फिर आप ले सकते हैं 5 स्टार। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको एसी परचेज करना है तो फिर कौन सी लें, नॉर्मल एसी या फिर इन्वर्टर एसी। अगर आप इन दोनों में से अगर आपका सिलेक्शन है, अगर मैंने पहले बोला था अगर आपको ज़्यादा टाइम यूज़ करनी है, दिन में अगर 12 घंटे 10 घंटे यूज़ करते हैं एसी को, तो आप इन्वर्टर एसी खरीद सकते हैं। क्योंकि नॉर्मल एसी में क्या होता है, बार बार रुक रुक के चलती है। यानी कि उसका सिस्टम क्या होता है, जब आप भी बाइक वगैरह लेके जाते हैं और ट्रैफिक में आप बाइक को रोक देंगे तो क्या होता है, जब हम वापस उसको सेल्फ स्टार्ट करते हैं या फिर उसको स्टार्ट करते हैं तो एकदम फ्यूल वो कंज्यूम करता है। उसी तरीके से अगर नॉर्मल एसी होता है, जब वो कंप्रेसर बंद होकर वापस स्टार्ट होता है तो एकदम से एनर्जी को ज़्यादा कंज्यूम करेगा, जिससे कि आपकी लाइट का बिल ज़्यादा आएगा। अगर आप इन्वर्टर एसी खरीदते हैं, इन्वर्टर एसी का मतलब क्या है, इन्वर्टर एसी का मतलब ये है कि उसका कंप्रेसर कंटिन्यू चलेगा, यानी कि बीच में कभी स्लो कभी फास्ट कभी स्लो कभी फास्ट ऐसे चलेगा। यानी कि उसका जो रोटेशन चलने का वो कम ज़्यादा होगा, पर वो इन्वर्टर एसी यानी कि जो कंप्रेसर बंद नहीं होगा, जिससे कि क्या हो रहा है, आप कंटिन्यू अगर हाईवे पर बाइक चलाते हैं, अगर आपकी स्पीड कम ज़्यादा होती है तो कोई नहीं, अगर आप गियर चेंज करेंगे तो आपका एवरेज मतलब कम ज़्यादा होगा, यानी कि एवरेज कम आएगा या ज़्यादा आएगा। वही बात है एसी में, कंटिन्यू चलाएंगे आप एसी को, यानी कंप्रेसर कंटिन्यू चलेगा। अगर आप यूज़ करते हैं 10-12 घंटे तो आप इन्वर्टर एसी परचेज करेंगे। इन्वर्टर एसी तभी हाल में बहुत ही महंगे हैं। अगर आप परचेज करने जाएंगे इन्वर्टर एसी तो कम से कम 30 या 35,000 से ऊपर आपको इन्वर्टर एसी मिलेंगे। अगर आप नॉर्मल एसी परचेज करते हैं तो आपको 30,000 के अंदर आपको नॉर्मल एसी मिल जाएगा। अब हम बात करते हैं टन की, कि अगर आपके घर में आप एसी लगाते हैं तो कितने टन का एसी परचेज करें। मेन बात यही है, मेन चीज़ यही है, आपको मेन अगर एसी खरीदते हैं तो इसी बात का ख्याल रखना है कि आप कितने टन का एसी परचेज करें। दुकानदार के कहने पर 2 टन 1.5 टन या फिर सिंगल 1 टन का एसी परचेज ना करें। क्योंकि सबसे पहले आपकी रिक्वायरमेंट क्या है। अगर आपका रूम 10 बाई 10 यानी कि 100 स्क्वायर फीट है, यानी कि 10 बाई 10 का रूम है, या फिर 150 स्क्वायर फीट यानी कि 10 फीट लंबा या फिर 10 फीट चौड़ा, या फिर 15 बाई 15 का रूम है, तो आपको कौन सी एसी परचेज करना चाहिए। आई थिंक मेरे हिसाब से अगर आप 10 बाई 15 का रूम है, यानी कि 150 स्क्वायर फीट में आपका रूम है, तो आप वहाँ पर 1 टन का एसी यूज कर सकते हैं। जितने टन कम होंगे उसके हिसाब से एनर्जी भी कम वो कंज्यूम करेगा, तो उससे आपका बेनिफिट ये होगा कि लाइट का बिल थोड़ा कम आएगा। तो सीधी सी बात है, अगर टन ज़्यादा होगा तो फिर ज़्यादा कंज्यूम करेगा, और टन कम होगा तो फिर सीधी सी बात है लाइट कंज्यूम कम करेगा। तो आपको ध्यान रखना है आपका रूम कितना बड़ा है। अगर आपका रूम 150 स्क्वायर फीट है तो आप 1 टन का एसी परचेज कर सकते हैं। अगर उससे ज़्यादा है, जैसे कि 200 स्क्वायर फीट 250 स्क्वायर फीट, तो आप वहाँ पर 1.5 टन का एसी परचेज करें। अगर आपको कोई ऑफिशियली यूज करना है एसी और बड़ा है, यानी कि आपका ऑफिस वगैरह आपका बड़ा है, यानी कि 300 स्क्वायर फीट है, 350 400, तो आप वहाँ पर 2 टन का एसी परचेज कर सकते हैं। आई थिंक मेरे हिसाब से हाल ही में जो फिलहाल ज़्यादातर एसी जो सेल होती है वो 1.5 टन की होती है, क्योंकि लोगों को इतना पता नहीं है। लोग ही सोचते हैं कि 1.5 टन का एसी परचेज कर लेते हैं, दोनों में काम आ जाएगा। पर ऐसे भी देखें तो अगर आप 1.5 टन का एसी परचेज करते हैं, अगर आप फ्यूचर का सोच रहे हैं कि मेरा फिलहाल रूम अभी 150 स्क्वायर फीट का है और उसको आपको थोड़ा रिनोवेट करवाने आएगा, थोड़ा सा उसको बड़ा करना है, तो फिर आप उसको 1.5 टन की एसी परचेज कर सकते हैं, जिससे क्या आपको फ्यूचर में बार बार एसी परचेज करने की प्रॉब्लम नहीं आएगी। उसी एसी को बार बार बाद में आने के आप उसको यूज़ कर सकते हैं। और अब हम बात करते हैं फाइनली कि अगर आप एसी परचेज करते हैं तो कौन सी ब्रांड का एसी परचेज करें। ब्रांड कोई मायने नहीं रखती, मैंने हमेशा आपको बोला है। आप सबसे पहले ये ट्राई करें, ये चेक करें कि आपका जो लोकेशन है जहाँ पर आप रह रहे हैं, क्योंकि एसी ऐसी चीज़ है कि आप बार बार उस डिब्बे को उठाकर कहीं सर्विस सेंटर लेके नहीं जा पाएंगे। यानी कि आपको ये ध्यान रखना है कि आप जब भी एसी परचेज करें तो आपके जहाँ पर एसी परचेज कर रहे हैं, जहाँ पर आप
डिलीवरी ले रहे हैं या जहाँ पर आप लगवा रहे हैं वहाँ पर मैकेनिक यानी कि जिस ब्रांड की आप एसी ले रहे हैं उस ब्रांड का जो मैकेनिक होता है, जो इंजीनियर होता है, वहाँ पर विजिट करता है कि नहीं करता, कंपनी वहाँ पर सर्विस देती है कि नहीं देती, उस बात का आप खास करके ध्यान रखें, क्योंकि सर्विस बहुत ही ज़्यादा मायने रखती है। क्योंकि कंप्रेसर एक बार लगवा दिया, इंडोर फिटिंग करवा दिया, फिर बार बार आप उसको खोल के तो कहीं लेके जाएंगे नहीं, तो वहाँ पर मैकेनिक को बुलाना बहुत ही बड़ा मेन बात ही है। वहाँ पर ज़्यादा प्रॉब्लम की बात है कि जहाँ मैकेनिक आता है कि नहीं आता। खास करके आप ध्यान रखें कि वहाँ पर मैकेनिक विजिट करना बहुत ही ज़रूरी है। अगर आप एसी तो ले आएंगे ओरिजिनल या फिर मित्सुबिशी वगैरह बहुत हाई फाई ब्रांड लेके आ जाएंगे, और वहाँ पर अगर इंजीनियर विजिट नहीं कर रहा है तो फिर उस हाई फाई ब्रांड की क्या मतलब। एक बार आप लगवा देंगे, जरूरी तो नहीं है कि वो ख़राब नहीं होगी। एसी है, उसको सर्विस भी करवाना पड़ेगा टाइम पर, कुछ मैकेनिकल प्रॉब्लम हो जाएगी तो उसको भी आप सही करवानी पड़ेगी। तो आपको इंजीनियर वहाँ पर विजिट नहीं करेगा, यानी कि सर्विस के अंदर अगर अब वो नहीं आ रहा है कोई बंदा, तो फिर आप उसको कैसे सही करवाएंगे। खास करके ध्यान रखें कोई ब्रांड के पीछे ना जाए, और खास मेन बात ऑनलाइन परचेज ना करें। एसी कभी भी ऑनलाइन परचेज ना करें, ऑफलाइन ही परचेज करें। आप शोरूम में जाइए, बार्गेनिंग कीजिए, वहाँ पर आपको अच्छी रेटें मिलेगी। मैं खुद शोरूम से परचेज करता हूँ, कभी ऑनलाइन कोई सामान परचेज नहीं करता हूँ, क्योंकि ऑफलाइन परचेज करने में बेनिफिट है। आप सोच रहे हैं ऑनलाइन तो महंगा मिल रहा है, सॉरी ऑनलाइन आपको सस्ता मिल रहा है, ऐसा कुछ नहीं है। मार्केट में वही प्राइस मिलती है, मार्केट में सस्ता मिलता है। और आप बार्गेनिंग करें हमेशा, ये ध्यान रखें। बार्गेनिंग करने पर आपको लगेगा हमेशा सही रेट आपको मिलेगी, एक्चुअल जो रेट है वही मिलेगी। जो ऑनलाइन से हमेशा मुझे सस्ता मिला है, मैंने मार्केट से परचेज किया हमेशा मुझे सस्ता ही मिला है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। अगर आपको एसी परचेज करना है, सबसे पहले आप शोरूम में जाएँ, मार्केट में शोरूम है, जो डीलर्स है उनसे बात करें और आप उनसे बार्गेनिंग करें तो आपको अच्छी रेट मिलेगी। तभी आप वहाँ से परचेज करें, ना कि ऑनलाइन परचेज करें। सबसे पहले आप मेन बात का ये ध्यान रखें, हमेशा मैंने बोला है, जहाँ पर आप डिलीवरी लेते हैं, जहाँ पर आप शिपमेंट लेते हैं, जहाँ पर आप फिटिंग करवाने जाते हैं, वहाँ पर एसी आप लगवाने जाते हैं, वहाँ का लोकेशन आप पहले उस कंपनी के जो टोल फ्री नंबर होते हैं उस पर आप कॉल करें, सर मैं एसी परचेज कर रहा हूँ, आपका यहाँ पर सर्विस है या नहीं है। आपका मैकेनिक, आपका बंदा यहाँ पर आएगा, हमें विजिट करेगा, हमें सर्विस देगा कि नहीं देगा, उसके बाद ही आप परचेज करें। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और ऐसी ही वीडियो के लिए आप हमारे चैनल स्मार्ट हेल्प को सब्सक्राइब कर सकते हैं। सब्सक्राइब बिल्कुल ही फ्री है, इसको कोई पैसे लगते हैं नहीं। सब्सक्राइब करें, हमें सपोर्ट करें, और आज के लिए इतना ही। टेक केयर और बाय बाय।